जब ताकतवर पाकिस्तानी डॉगी का मालिक इंडिया वालों के भूखे कमजोर डॉगी को देखता है तो बहुत जोर जोर से हंसने लगता है। यह देखकर इंडियन डॉगी के मालिक को बहुत गुस्सा आ जाता है और गुस्से से दौड़ते हुए घर जाता है। फिर इंडियन डॉगी को बोतल भर के दूध पिलाने लगता है। उसके बाद इंडियन डॉगी जिम जाता है और ताकतवर फौलादी शरीर बनाने के लिए कुत्ता डंबल उठाने लगता है। धीरे धीरे कुछ ही दिनों में मेहनत करके कुत्ता चट्टान सा शरीर बना लेता है और तभी पाकिस्तानी डॉगी को सबक सिखाने के लिए बॉक्सिंग मैच के लिए इन्वाइट करता है। अब दोनों ताकतवर डॉगी का बॉक्सिंग मैच होने लगता है। कभी इंडियन डॉगी पाकिस्तानी डॉगी को मारता है तो कभी पाकिस्तान डॉगी इंडियन डॉगी को मारता है। ये देखकर पाकिस्तानी लोग कहते हैं हमारा डॉगी जीतेगा, तो इंडियन लोग चिल्लाकर कहते हैं हमारा डॉगी जीतेगा। आपको क्या लगता है कौन जीतेगा? पाकिस्तान वाले कमेंट करेंगे और इंडिया वाले लाइक और सब्सक्राइब करेंगे। देखते हैं पाकिस्तान में ज्यादा दम है या इंडिया वालों में।